नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका ए टू जेड कार सर्विस की इस वीडियो में। मैं अभिजीत और आज मेरे पास हुंडई ऑरा गाड़ी है। इस गाड़ी में कस्टमर का जो मेन इशू था कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था, तो गाड़ी कस्टमर ने टो करके भेजा और जब चेक किया तो सबसे पहले जो मिला था गाड़ी में, चूहे ने वायर कट कर दिया। वायर जोड़ने के बाद गाड़ी में जब स्टार्ट कर रहे, गाड़ी स्टार्ट तो हो गया लेकिन बहुत ज़्यादा इंजन मिसिंग हो रहा है। अब इंजन मिसिंग और वाइब्रेशन दोनों में अंतर है। मिसिंग वाइब्रेशन एक्चुअली होता है, इंजन माउंटिंग अगर ख़राब होता है तो इंजन में वाइब्रेशन होता है, या फिर अगर आपका आगे से जो फ़ैन है, रेडिएटर फ़ैन, वो फ़ैन में डिसबैलेंस है जिसके चलते जब फ़ैन घूम रहा है तो आपको वाइब्रेशन फील हो सकता है गाड़ी में। लेकिन मिसिंग स्पेशली इंजन में जो इग्निशन टाइमिंग होता है, अगर वो इग्निशन टाइमिंग आगे या पीछे हो जाता है, या जो टाइमिंग जिस टाइम उसको स्पार्किंग करना है उस टाइम अगर वो स्पार्किंग ना करे, मिस हो जाए, तो उसे मिसिंग कहा जाता है। और इस गाड़ी में भी मेरा मिसिंग का इशू है, जो कि मैं आपको पहले आगे दिखाऊंगा कि गाड़ी का मिसिंग होने पे कैसा हो रहा है। अगर स्कैन करेंगे तो स्कैन में क्या क्या डेटा आ रहा है। इससे पहले भी मेरा मिसिंग के ऊपर वीडियो है, लेकिन आज का जो वीडियो है इसमें स्पेशली एक पॉइंट है जो कि रिसेंटली मेरे साथ हुआ है और मैं नहीं चाहता कि आप किसी को भी मतलब ऐसा प्रॉब्लम फेस करना पड़े। इग्निशन कॉयल या प्लग इस तरह की कुछ चीज़ रहता है जिसको चेकिंग करने के टाइम में हमें कुछ सावधानी से मतलब उसको देखना है, तो वो मेन कारण है आज का ये वीडियो बनाने का। लेकिन अगर कोई फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहा है तो एटलीस्ट उनको मिसिंग के केस में कैसे डायग्नोस किया जाता है उसके भी थोड़ा नॉलेज दे देंगे। तो अभी सबसे पहले मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, और स्टार्ट करने से ना कई बार ऐसा होता है कि ये जो चेक इंजन लैंप है ये मतलब ब्लिंक करता है। अब मैं पहले स्टार्ट कर लिया। अब फिलहाल इंजन चेक लैम्प ऑन कंडीशन में है, ये ब्लिंक नहीं कर रहा है, बट समटाइम्स ऐसा हो रहा है कि ये जो लाइट है ये ब्लिंक कर रहा है, बट अभी ठीक है। अब क्योंकि चेक इंजन लैम्प ऑन है तो सबसे पहले हमें जो करना है इसकी स्कैन करना है। ब्लिंक कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है, ये देखिए, अभी देखिए ब्लिंक कर रहा है, ठीक है। तो जब भी गाड़ी में इस तरह से होगा, अगर एज ए कस्टमर आप देख रहे हैं तो अगर ब्लिंक होता है तो ये गाड़ी के लिए बहुत ज़्यादा भयानक है। ये आपकी गाड़ी की जो प्रॉब्लम है, अगर ब्लिंक होता है दैट मीन्स कि आपको सीरियस इशू है। गाड़ी को जल्द से जल्द रिपेयर कर लेना है रिपेयर शॉप में जाके। अब मैंने यहाँ पे फॉल्ट कोड अगर चेक करता हूँ, इससे रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्ट, सिलेंडर 1 दिखा रहा है, और हिस्ट्री में ये सिलेंडर 3 मिसफायर डिटेक्ट शो कर रहा है। एकदम क्लियर हो रहा, तो थोड़ा हो सके तो नज़दीक से इसको ले लो। हाँ ठीक है, तो ये मेरा कोड आया। अब इसको इरेज आप चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ये फिर आएगा, एकदम कंफर्म है। अब मैं आपको एक डेटा दिखाता हूँ। अच्छा, मैं इसको एक बार इरेज कर देता हूँ ताकि आपको समझने में। तो अभी मैं इसको इरेज कर देता हूँ। अभी नो DTC दिखा रहा है। डेटा में जाने से, वैसे स्टार्ट करने से फिर ये आ जाएगा। डेटा में जाके जो मेन डेटा से आप इसको अगर देखना चाहते हैं कि कौन सा पर्टिकुलर सिलेंडर से आपका ये मिसिंग हो रहा है, तो ये इजीली अभी का जो सब गाड़ी है उसमें ये मिल जाता है। एकदम नीचे जाने से ये देखिए यहाँ पे मिसफायर का दिखा रहा है और बाकी भी सारा डेटा है, लेकिन हमें मिसफायर चेक करना है। तो देखिए पहले ऑलरेडी यहाँ पे दिखा रहा है कि कितना करके ये मिसफायर हुआ है, प्रीवियस हिस्ट्री में ये दिखा रहा है। इसको ज़ीरो करने का मतलब प्रोसीड्यूर है। अब मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये स्टार्ट हुआ। चेक इंजन लाइट दिखाओ। अभी फ़िलहाल देखिए चेक इंजन लैम्प जो है ये चला गया। अब ये मिसफायर का जो पॉइंट है, ये देखिए 1 नंबर, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए 1 नंबर में जो है ये ऑटोमेटिक ये बढ़ रहा है। और इंजन से भी तो ऑलमोस्ट सारा सिलेंडर में मेरा ये मिसिंग अभी शो कर रहा है। एज ए कस्टमर आप जब गाड़ी को चलाएंगे तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम होता है गाड़ी में, तो क्या फीलिंग्स होगा या गाड़ी में कैसा सिम्टम्स आएगा,
नॉर्मली सबसे पहले जो प्रॉब्लम होगा गाड़ी का जो माइलेज है वो आपको जो भी मिल रहा है 10, 12, 15 जो भी मिल रहा है उससे एकदम हाफ हो जाएगा माइलेज। और गाड़ी को जब आप एक्सीलेटर देंगे तो जैसे इस गाड़ी में बंद हो रहा है गाड़ी, जैसे हम एक्सीलेटर देके गाड़ी आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, अगर थोड़ा सा क्लच मतलब एडजस्टमेंट प्रॉपर ना हो तो ऑटोमेटिक गाड़ी बंद हो जाएगा। और साथ साथ गाड़ी में इंजन झाड़किंग होगा बहुत ज़ोर से, मतलब आप पिकअप देंगे लगेगा कि कोई गाड़ी को पीछे से खींच के रख दिया। जैसे पिकअप लेने जाएंगे भट भट ऐसा आवाज़ हो रहा है, इस गाड़ी में तो हो रहा है, बट हमेशा मतलब मिसिंग के केस में ऐसा नहीं होता है। मैक्सिमम मोस्ट ऑफ द केस में जो होता है आप पिकअप देते रहे, मतलब नॉर्मल गाड़ी स्मूथ चल रहा है, अचानक गाड़ी ऐसा खींच लिया, तो ये सब प्रॉब्लम होता है। अब कोई कस्टमर ऐसा भी रहता है, मैं किसी को छोटा बड़ा नहीं कर रहा हूँ, बस नॉर्मली बहुत सारा लोग हैं जो कि नॉर्मली गाड़ी चलाना है तो चला लेते हैं, तो उनको पता नहीं चलता है। और अगर इस तरह का इशू में कंटिन्यू गाड़ी रन करता रहेगा, और अगर स्पेशली मैं पेट्रोल के ऊपर बना रहा हूँ और पेट्रोल गाड़ी है, तो उसमें क्या होगा, आपका गाड़ी का जो कैटकॉन या कैथलिटिक कन्वर्टर सिस्टम है उसमें ये पेट्रोल अनबर्न फ्यूल जाके, क्योंकि पेट्रोल का जो प्रॉपर्टीज़ है वो कैथलिटिक कन्वर्टर को बहुत बुरी तरह से डैमेज करता है, जो कि डीजल में ये बहुत ही कम या रेयर मतलब होता ही नहीं है। बट पेट्रोल गाड़ी में अगर आपका ये मिसिंग कंटिन्यू चलता रहेगा तो कैथलिटिक कन्वर्टर जो है, कैथलिटिक कन्वर्टर बहुत मतलब जल्दी डैमेज होने की एक चांसेस है। अब जैसे कि ये स्पार्क प्लग की केबल है और इसके अंदर रहता है स्पार्क प्लग। प्रॉब्लम या तो इग्निशन कॉयल में भी मोस्ट कॉमन जो प्रॉब्लम है इग्निशन कॉयल, या फिर ये जो हाई टेंशन केबल है, या फिर इसके अंदर स्पार्क प्लग है, स्पार्क प्लग में हो सकता है। तो इसको कंफर्म करने के लिए, क्योंकि मैक्सिमम ऑफ द टाइम क्या होता है कि या तो यहाँ से पानी चल जाता है या प्लग में प्रॉब्लम होने की वजह से अगर आपको लग रहा है डाउट है और आपको स्कैनर में दिखा रहा है कि मेरा 1 नंबर में ये बार बार मिसिंग हो रहा है, तो फास्ट जो करना है आपको प्लग को इंटरचेंज करके एक बार कंफर्म कर लेना है कि मेरा ये प्रॉब्लम अभी मतलब चेंज हुआ कि नहीं। सपोज 1 नंबर में मिसिंग था तो मैंने 1 नंबर का प्लग खोल के इसको 4 नंबर में दे दिया, 4 नंबर का खोल के इसमें दे दिया, तो इससे एटलीस्ट ये आइडिया हो जाएगा कि मेरा प्लग सही है कि नहीं। अब इस गाड़ी में मैंने ऑलरेडी ये सब स्टेप कर लिया। वैसे इग्निशन एक्चुएशन टेस्ट भी होता है। अब इसमें जो फाइनली मुझे मिला है कि इसकी इग्निशन कॉयल जो है इसमें प्रॉब्लम है। अब मैं वीडियो को लंबा नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो हर एक स्टेप दिखाने जाऊँगा तो मतलब बेकार का वीडियो हो जाएगा, मेन जो टॉपिक है वो छूट जाएगा। इग्निशन कॉयल को अभी हम फिलहाल खोलते हैं और खोलने के बाद आपको इसमें जो टेस्ट मेनली करना है वो दिखाते हैं। अब दोस्तों फाइनली ये इग्निशन कॉयल मेरा बाहर आया है और आज का वीडियो का जो मेन मतलब हीरो है वो इग्निशन कॉयल ही है, क्योंकि इसी में प्रॉब्लम है जो मैं आपको आगे डायग्नोस करते कैसे ये आप चेक करेंगे। वैसे तो डेटा से हो जाएगा बट इसको और भी कुछ प्रोसेस है, और इग्निशन कॉयल के केस में आपको ये श्योर होना ही है। इसी के लिए मैं अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रहा हूँ और यही मेन पॉइंट है। रिसेंटली मेरा साथ ऐसा कुछ हुआ है। नॉर्मली अगर मान लीजिए किसी भी गाड़ी में कुछ छोटा मोटा चीज़ का प्रॉब्लम होता है, सपोज मान लीजिए कि कोई सेंसर का प्रॉब्लम है या फिर कोई सोलिनॉइड एक्चुएटर किसी भी चीज़ का प्रॉब्लम है, तो कभी कभी हम लोग उसको स्वैप टेस्ट करते हैं कि इसमें ये प्रॉब्लम हो रहा है, चलो ठीक है एक काम करते इसका माल दूसरे गाड़ी में लगा के देख ले। सपोज मान लीजिए मैप सेंसर का प्रॉब्लम है, मैंने क्या किया, इस गाड़ी का मैप सेंसर खोला और खोल के एक दूसरा गाड़ी में लगा के चेक किया कि उस गाड़ी में भी सेम प्रॉब्लम हो रहा कि नहीं। बाकी किसी भी चीज़ में अगर ऐसा आप कर लेते तो तब भी फिर भी कोई दिक्कत तो नहीं है, लेकिन फिर भी इग्निशन कॉयल की अगर केस है तो उस केस में कभी भी आप, और एक बार मैं कह रहा हूँ, अगर इग्निशन कॉयल की केस है तो और मिसिंग का केस है गाड़ी में, तो उस तरह की केस में कभी भी इग्निशन कॉयल को अगर लगता है कि इग्निशन कॉयल बदल के देखना है तो खराब गाड़ी का जो डाउट मतलब जिस गाड़ी में प्रॉब्लम है उसका इग्निशन कॉयल लेके दूसरा गाड़ी में मत लगाइएगा। इससे आपकी गाड़ी की जो ईसीएम है, ईसीएम भी उड़ने की चांसेस रह जाता है। इग्निशन कॉयल एक ऐसा आइटम है जो कि आपकी गाड़ी की जो ईसीएम है उसको उड़ा सकता है। और एक बार कहता हूँ, अगर गाड़ी में आपको लग रहा है कि इंजन मिसिंग या कुछ भी है जिसके चलते आपको इग्निशन कॉयल में डाउट है कि इग्निशन कॉयल मेरा प्रॉपरली वोल्टेज सप्लाई नहीं कर रहा है जिसके कारण स्पार्क नहीं हो रहा है, तो उस केस में आपको कतई जो प्रॉब्लम गाड़ी है उस गाड़ी का, सपोज ये गाड़ी प्रॉब्लम है, इस गाड़ी का इग्निशन कॉयल मुझे डाउट है, तो ये कॉयल दूसरा किसी गाड़ी में लगा के मत चेक कीजिएगा। ये इग्निशन कॉयल ईसीएम को उड़ा सकता है। अब इसकी चेकिंग कैसे होगा, जो आपको पहले चेक करना है, ना कि मतलब दूसरा गाड़ी में स्वाइप टेस्ट करना है। इसका एक मतलब है ऑप्शन जिससे आप
एटलीस्ट इसकी रेजिस्टेंस से एक आइडिया कर सकते हैं, लेकिन रेजिस्टेंस हमेशा सही नहीं होता है, कंफर्म नहीं होता है, बहुत सारा ऐसा केस होता है। तो फिलहाल रेजिस्टेंस जो प्रोसीडियर है वो देख लेते हैं। अब इग्निशन कॉयल में एक प्राइमरी इस तरह का जो कॉयल है, कॉयल भी कई तरह का होता है। एक तो COP सिस्टम होता है, कॉयल ऑन प्लग, मतलब प्लग के ऊपर डायरेक्टली कॉयल लगा हुआ रहता है, तो वो सिस्टम अलग है। और इसमें जो है मतलब ये दोनों कॉयल को एक साथ कंबाइन करके, मतलब 2 सिलेंडर के लिए पर्टिकुलर एक इग्निशन कॉयल है। टोटल 4 सिलेंडर है, तो इसके लिए 2 इग्निशन कॉयल है, जिसकी अलग अलग से 4 पोर्ट निकला बस। तो ये दोनों इग्निशन कॉयल इस तरह का गाड़ी है, जिसमें मतलब ऐसा कॉयल जिस गाड़ी में है, तो उसमें आप इग्निशन कॉयल को टेस्ट करने के लिए एक प्राइमरी कॉयल होता है और एक सेकेंडरी कॉयल। तो प्राइमरी कॉयल पहले चेक करेंगे और उसके बाद सेकेंडरी कॉयल चेक करेंगे। अब इसकी जो प्राइमरी कॉयल है, इसकी स्पेसिफिकेशन है 0.8 से 0.9 तक इसकी स्पेसिफिकेशन है प्राइमरी कॉयल की, जो कि इस गाड़ी में हम चेक करेंगे। नज़दीक लेके आओ। अब ये जो पोर्ट है, इसमें देखिए लाइट जला लो इसमें। इसके साथ अगर हम इसको चेक करते हैं रेजिस्टेंस पॉइंट में, तो देखिए यहाँ पे 1.8 शो कर रहा है। ओके, अब नीचे वाला जो पॉइंट है, इसमें हम चेक कर रहे हैं, तो इसमें देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट शो कर रहा है 0.9, 0.8, 0.9, दैट इज़ नॉर्मल। ओके, सेम गाड़ी का मतलब अभी मैंने गाड़ी से खोला, इसमें वैसे टेम्परेचर रहता है, बट मेरा ये गाड़ी जब हम खोले तो इसमें कंप्लीट टेम्परेचर जो है ये लगभग दोनों का सेम ही है। एक में चेक कर रहा तो उसमें मेरा शो कर रहा है, देखिए सॉरी ये हाथ हिल गया मेरा, तुम मल्टीमीटर में लगा दिखाओ। .8। ओके, अब नीचे की ये जो पोर्ट है, इसमें हम चेक करेंगे 0.8, 0.9, ठीक है, जो कि बिल्कुल ये ठीक है। अब दोनों सिलेंडर में से कौन सा किसका है ये आपको डायग्राम लगेगा। मैं इसको डायग्राम से इजीली निकाल सकता हूँ, लेकिन अगर डाउट है, नया मैं दिखाता हूँ। ये मेरे पास नया इग्निशन कॉयल है। अब इसमें अगर हम चेक करेंगे, आपको अगर दिक्कत है कि कौन सा पर्टिकुलर खड़ा है जानना है, तो इसमें देखिए ये जो पॉइंट है, इसमें डायरेक्टली हम चेक कर सकते हैं। प्राइमरी कॉयल की ये चेक हो रहा है, ठीक है। नया में मेरा 0.08 बिल्कुल परफेक्ट है ये। अब प्राइमरी कॉयल का चेकिंग हो गया। अब दोस्तों हमने प्राइमरी कॉयल कैसे मतलब रेजिस्टेंस चेक करना है वो तो देख लिया, बट इसके बाद आता है सेकेंडरी कॉयल की रेजिस्टेंस कैसे चेक कर सकते हैं। ये मतलब और भी ज़्यादा सिंपल और इजी है, बट हाँ ये सिर्फ सेकेंडरी कॉयल की रेजिस्टेंस आप इस टाइप की जो कॉयल है, मतलब दोनों कॉयल एक साथ कंबाइंड, जिसमें सिर्फ उसी में चेक कर सकते हैं। COP सिस्टम जिसमें सिंगल करके कॉयल अलग अलग किया हुआ है, उसमें सेकेंडरी कॉयल का रेजिस्टेंस आप चेक कर नहीं पाएंगे। तो इस तरह की अगर कॉयल है तो उस केस में आप सिंपली इसको थोड़ा नज़दीक लेके आओ। मल्टीमीटर का जो सेटिंग्स है वो पहले चेंज कर लेना है। पहले मैंने इसको 200 पे रखा था, बट अभी जो है ये 20 किलो में रहेगा, और 20 किलो में रखने के बाद मुझे ये यहाँ पे दोनों कॉयल अलग अलग है, तो एक कॉयल के यहाँ पे एक पोर्ट देना है और दूसरा प्रो इसमें देना है। नियर अबाउट 15 प्लस माइनस 10 to 15% होता है। तो यहाँ पे देखिए ये सेकेंडरी कॉयल का रेजिस्टेंस जो है ये लगभग ऑलमोस्ट सेम कह सकते हैं हम, 14.47। 10% मेरा टॉलरेंस रहता है, 10 to 15%, और मतलब सेकेंडरी कॉयल मेरा सही है। दूसरा में भी मेरा सेकेंडरी कॉयल जो है ये बिल्कुल सही है। तो ये अब ये बस एक चेकिंग प्रोसेस है नॉर्मल, जिस तरह से आप कॉयल को चेक कर सकते हैं। लेकिन मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस से ही कह रहा हूँ, मैक्सिमम जो गाड़ी रहता है जिसमें आपको रेजिस्टेंस चेक करके गाड़ी की जो मिसिंग का प्रॉब्लम है ये पता नहीं चलता है। मैक्सिमम गाड़ी क्या होता है कि हमेशा नॉक नहीं करता है या मिस नहीं करता है, गाड़ी चल रहा है, चलते चलते अचानक एक बार मिस कर दिया। तो उस तरह के केस में आपको ये कॉयल की रेजिस्टेंस चेक करके मतलब समझना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन ये कब काम आएगा, जब
आप सब कुछ चेक कर लिए, कहीं भी आपको कुछ पता नहीं चल रहा है, आपको कॉइल को स्वाइप करके टेस्ट करके देखना है, तो स्वाइप टेस्ट के पहले अगर ये आप करके नहीं देखेंगे और डायरेक्ट कॉइल वॉइल लगा देंगे तो ईसीएम खड़ा होने की एक चांसेस है भाई। तो ईसीएम कॉइल को कभी भी दूसरा गाड़ी में लगा के मत टेस्ट कीजिए, ये मैं वापस एक बार कह रहा हूँ। और ये एक्चुअली इंसिडेंट हुआ है, जिसके चलते मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। अब इसमें जो कि मेरे को ऑलरेडी मिल गया है कि डेटा से ही इसकी 1 नंबर में और 3 नंबर में प्रॉब्लम हो रहा है, जो कि मेन 1 नंबर में प्रॉब्लम है। 1 नंबर में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम है जिसके चलते हो सकता है कि बाकी का ये आ रहा है रैंडम मिसफायर का कोड। तो हम इसकी कॉइल को इंडिविजुअल भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक आया है, तो मैं इंडिविजुअली चेंज करके पहले देखूंगा कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा कि नहीं। वैसे इस तरह का ये चेकिंग प्रोसीड्यूर अगर आपको जानना है तो आप सिंपली शॉप मैनुअल में जाके रिपेयर प्रोसीड्यूर अगर क्लिक करते हैं तो रिपेयर प्रोसीड्यूर में वैसे स्टेप बाय स्टेप इग्निशन कॉइल ये सब करके आपको देखिए यहाँ पे पूरा प्रोसीड्यूर कैसे क्या चेक करना है, पूरा प्रोसेस यहाँ पे इस तरह, ये देखिए ये मैंने आपको दिखाया, तो ये प्रोसीड्यूर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। इस तरह से आप इजीली इसको कर सकते हैं। ये मतलब हर एक कंपनी का मैन्युफैक्चरर का ऐसा मैनुअल रहता है। नया इग्निशन कॉइल जो है इसकी एक बार रेजिस्टेंस देख लेते हैं। ठीक है, 15.40। तो अभी इसको गाड़ी में लगाते हैं और लगाने के बाद आपको डायरेक्टली डेटा से दिखाते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं, क्योंकि गाड़ी का वाइब्रेशन ऐसे कैमरा में सही से आता नहीं है। ऊपर की ये जो केबल है, यहाँ से जब आप कॉइल को खोल के चेंज करेंगे या कुछ भी काम करेंगे तो ये एक चीज़ ध्यान में रखना है कि ये जो केबल है इसको प्रॉपर डायरेक्शन पे ही लगाना ज़रूरी है, नहीं तो पोजीशन अगर चेंज हो जाएगा तो मिसिंग होगा। और ये आप पीछे नॉर्मली देखिए लिखा हुआ है 1432, तो ये अगर आप 2 के जगह मतलब ये इधर कर दिए, मतलब केबल का पोजीशन सपोज इसको आप खोल के इस पे दे दिए तो उस कंडीशन में गाड़ी में फिर मिसिंग होने की चांसेस है, तो इसको थोड़ा ध्यान में रखना है। अब दोस्तों इग्निशन कॉइल का फिटिंग का काम हो गया है, गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि चेक इंजन जो लैंप था वो अभी आ रहा कि नहीं। गाड़ी स्टार्ट हो गया, इंजन चेक लैंप नहीं है, लास्ट टाइम इरेज कर दिया तब भी चला गया था, बट हाँ अभी नहीं है। और इंजन में बैठने मतलब गाड़ी में बैठने से ही महसूस हो रहा है कि मेरा ये जो प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो गया है। अब मैं फिर भी डेटा से एक बार कंफर्म करता हूँ। पहले यहाँ पे मेरा जो डेटा था ये अभी देखिए सब 0000 है, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ 1 2 3 4, और ये मिसिंग का जो है अब यह चारों सिलेक्ट हो गया, सॉरी ये फिर दोबारा हो गया। तो यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा, ऊपर का जो मिसफायर करंट सिलेंडर 1 2 3 4 दिखा रहा है, ये अगर कुछ देर गाड़ी को चलाएंगे तो यहाँ पे कुछ काउंट हो ही सकता है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर यहाँ पे ये दिखाता है गाड़ी चलते टाइम अगर आप चेक करते तो मेनली प्रॉब्लम है। अब लास्ट टाइम हमने दिखाया था कि गाड़ी जैसे हम एक्सीलेटर करते तो एक्सीलेटर करने पे मेरा शो कर रहा था इंजन स्पीड SPEED, यहाँ पे मैंने इंजन स्पीड भी ले लिया। अभी देखिए मैं एक्सीलेटर कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा पहले जो प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम एकदम 100% मतलब सॉल्व हुआ है, अभी लग रहा है। बट एग्जैक्ट जो मतलब प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं, ये तो जब तक रोड टेस्ट नहीं करेंगे तब तक कंफर्म नहीं करेंगे, और फाइनल तो कंफर्म कस्टमर खुद गाड़ी चला के ही करेगा। बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबा मैंने खींचा,
बट इससे कोई मैटर नहीं कि वीडियो लंबा हो या छोटा, लेकिन अगर कोई एक भी बंदा वैल्यूएबल कुछ इन्फॉर्मेशन मैं दे सकता हूँ तो मैं मतलब खुद सेटिस्फाई हो जाता हूँ। और मेन वीडियो का टॉपिक लास्ट बार एक बार कह रहा हूँ, अगर इग्निशन को अभी भी या कभी भी आपको डाउट हो कि प्रॉब्लम है तो इग्निशन कॉइल का स्वाइप टेस्ट मत कीजिए, जिसमें डाउट है उसको दूसरा गाड़ी पे मत लगाइए। बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। अभी इस वीडियो की सबसे इंटरेस्टिंग जो पॉइंट है, अब अगर किसी को ये इग्निशन कॉइल दिया जाए, मैंने ऑलरेडी रेजिस्टेंस चेक ये वो सब कुछ दिखा दिया, तो अगर ये किसी को इग्निशन कॉइल दिया जाए और बोले कि मल्टीमीटर से इसको चेक करके देखो, मुझे अगर कोई देता है, किसी का बात नहीं कहेंगे, अगर मुझे देता है तो मैं इस कॉइल को इंस्पेक्शन करके सिंपली देखिए जैसा डेटा है इसका, सबसे पहले हमें क्या करना है, प्राइमरी कॉइल का इंस्पेक्शन करना है। .9 0.8 0.9 और सेकेंडरी कॉइल का जो रेजिस्टेंस है 14.31, ठीक है। तो ये सेकेंडरी कॉइल का 15 भी कभी कभी आ रहा है, तो 14.31 इसकी रेजिस्टेंस है। अब इसको अगर आप इसकी जो डेटा है नज़दीक लेके आओ, इसकी जो स्पेसिफिकेशन है इसमें अगर आप देखेंगे प्राइमरी कॉइल की रेजिस्टेंस 0.81 प्लस माइनस 10%, मतलब प्लस माइनस है 20 डिग्री सेंटीग्रेड, और सेकेंडरी कॉइल की रेजिस्टेंस है 15.5 प्लस माइनस 15%। इसके अंदर ये मेरा कॉइल आ रहा है, दैट मीन्स मेरा ये कॉइल एकदम बिल्कुल सही ओके कॉइल होना चाहिए। अब कैमरा को नज़दीक लेके आओ, इसकी विजुअल इंस्पेक्शन करते हैं जो बंगाली इंस्पेक्शन है। सिंपली कॉइल खोलने के बाद अगर हम इसको देखेंगे तो देखिए इसके पीछे ये एकदम मतलब ब्लास्ट हो गए, चितर वितर हो गया। यहाँ पे रखो, मेरे को एक बार दो। देखिए ये मतलब ब्लास्ट हो गया कॉइल, और ब्लास्ट हो गए ये अंदर से मतलब ये सब निकल गया। जबकि इस जगह पे अगर मैं एक नया आपको अच्छा कॉइल दिखाता हूँ कंप्लीट, तो इसमें देखिए ये बिल्कुल ऐसा रहता है, तो ये बिल्कुल ब्लास्ट हो गया है। बट फिर भी आफ्टर दैट इसको जब हम रेजिस्टेंस चेक कर रहे हैं तो इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू बिल्कुल प्रॉपर दिखा रहा है। बस बाकी आप समझ लीजिए कि मैं ये क्यों दिखाया आपको।